now we'll start with the plant breeding for developing resistance to insect pests. Plant breeding for developing resistance to insect pests. So insects also harm the crops. Insects and pest infection are two major causes for large destruction of crop plants. So large scale destruction of crop plant is by insect and pest infection. Another major cause of large scale crop destruction, another major cause of large scale crop destruction is due to insect and pest infection. So, in order to control the insect and pest, so insecticides and pesticides are applied. So, that also another drawback. So, by applying the insecticides and pesticides, the pollution is also induced in the environment. So, in order to avoid these applications, insecticides and pesticides, the plant breeding technique helps in producing the resistant variety of crop plants for insect and pest resistance. Insect resistance in host crop plants. Insect resistance in host crop plants. Insect resistance in host crop plants is due to morphological, biochemical or physiological. Morphological, biochemical or physiological. Physiological characters. तो होस्ट जो इंसेक्ट अफेक्ट करते हैं होस्ट को, तो होस्ट क्रॉप प्लांट्स में इससे कैरेक्टर हम डेवलप करवाएंगे बाय प्लांट ब्रीडिंग, जो कैरेक्टर मॉर्फोलॉजिकल भी होगा, बायोकेमिकल भी होगा, फिजियोलॉजिकल भी होगा, जिसके कारण ये कैरेक्टर के कारण होस्ट प्लांट बिकम रेजिस्टेंट टू द इंसेक्ट्स. अगर ये सब कैरेक्टर, कुछ स्पेसिफिक कैरेक्टर अगर होस्ट प्लांट में, होस्ट क्रॉप प्लांट में अगर डेवलप हो गया, तो इंसेक्ट उस प्लांट को इन्फेक्शन नहीं कर पाएगा. So the plants become resistant to insects. So what are the characters? So those characters may be morphological, may be biochemical or may be physiological. So kuch examples hum dekhe. Hairy leaves of many plants. So examples. Kya kya character develop hone se
the plant become insect resistant. So examples number one, hairy leaves. कुछ प्लांट में लीव्स के ऊपर हेयर्स फॉर्मेशन होंगे, हेयरी ग्रोथ होगा, तो इंसेक्ट उसमें अटैच नहीं हो पाएगा. सो हेयरी लीव्स ऑफ मेनी प्लांट्स आर एसोसिएटेड विद हेयर लीव्स ऑफ मेनी प्लांट्स are associated with resistance to insect pests. अगर बहुत सारे प्लांट में, मेनी प्लांट्स में अगर हेयर लीव्स, हेयरी टाइप का लीव्स अगर फाउंडेशन होगा, ये कैरेक्टर डेवलप होगा, then that plant, those plants become resistant to insect pests. जैसे कि resistance to jassids in cotton and cereal, resistance to jassids in cotton. So, cotton plants में अगर hairy leaves appearance हुआ, तो cotton plant को एक insect infection करता है, जिसका नाम है jassids. So, jassids insect को रोकेगा, अगर cotton plant में hairy leaves appearance हुआ. और दूसरा है cereal leaf beetles in wheat. Cereal leaf beetles. These are the two examples for the hairy leaves. अगर प्लांट में हेयरी लीव्स हुआ, कॉटन प्लांट में अगर हेयरी लीव्स हुआ, तो जैसिड इंसेक्ट को रेजिस्टेंस वो बन जाएगा. अगर व्हीट प्लांट में हेयरी लीव्स हुआ, वो भी एक इंसेक्ट को रेजिस्टेंस बनेगा, दैट इंसेक्ट इज सीरियल लीफ बीटल्स. तो ये हो गया एग्जाम्पल्स ऑफ द मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टर्स. Solid stems in wheat. Number two example. Solid stems in wheat. अगर wheat plant में, गेहूं के जो plant होते हैं, उसका stem अगर थोड़ा solid बन जाएगा, solid stem अगर हो जाएगा, that is led to non-preference by the stem. So fly lead to non-preference by the stem so fly. So, stem sawfly एक इंसेक्ट है जो कि स्टेम को इन्फेक्ट करता है. अगर स्टेम सॉलिड बन जाएगा wheat plant में, तो स्टेम sawfly उसको इन्फेक्ट नहीं कर पाएगा, तो वो नॉन प्रिफर बन जाएगा. दैट सॉलिड स्टेम दैट विल लीड टू नॉन प्रिफरेंस बाय द स्टेम sawfly. So, these are the characters by which a plant becomes resistant to the different types of insect pests. So next is number three is smooth-leaved and nectarless cotton. Smooth leaves and nectarless, smooth leaves and nectarless
कॉटन वेराइटीज और ये कैरेक्टर अगर डेवलप हो गया कॉटन वेराइटी प्लांट में, कॉटन प्लांट्स में दैट कैरेक्टर स्मूथ लीव्स एंड नेक्टर उसमें अगर नहीं रहेगा, नेक्टर लेस रहेगा तो वो अट्रैक्ट नहीं करेगा, डू नॉट अट्रैक्ट बोल वाल्व्स, सो डू नॉट अट्रैक्ट बोल वाल्व्स. सो बोल वाल्व्स आर द इंसेक्ट्स व्हिच इन्फेक्ट द कॉटन प्लांट्स. अगर कॉटन प्लांट स्मूथ लीव हो जाएगा एंड नेक्टर लेस हो जाएगा तो बोल वाल्व उसको अट्रैक्ट नहीं होंगे और कॉटन प्लांट इन्फेक्शन नहीं होगा. हाई एस्पार्टिक एसिड लो नाइट्रोजन अनदर एग्जांपल. हाई एस्पार्टिक एसिड यू हैव टू रिमेंबर ऑल दीज एग्जांपल्स दे आर वेरी इंपॉर्टेंट. हाई एस्पार्टिक एसिड लो नाइट्रोजन एंड सुगर कंटेंट. लो नाइट्रोजन एंड सुगर कंटेंट. लो नाइट्रोजन एंड सुगर कंटेंट इन मैच. अगर ये कैरेक्टर मेज प्लांट में डेवलप हुआ कौन सा कैरेक्टर, एक है हाई एस्पार्टिक एसिड, दूसरा है लो नाइट्रोजन कंटेंट और तीसरा है लो शुगर कंटेंट. ये तीनों कैरेक्टर अगर डेवलप हुआ मेज प्लांट में तो लीड्स टू रेजिस्टेंस टू मेज स्टेम बोरोस, बिकम रेजिस्टेंस टू मेज स्टेम बोरर. एक इंसेक्ट है जो कि मेज स्टेम को इन्फेक्ट करता है और या फिर बोरिंग करता है, वहां पर छेद कर लेता है, तो दैट इंसेक्ट नेम इज मेज स्टेम बोरर. सो अगर मेज प्लांट में ये सब कैरेक्टर डेवलप हो गया सो द मेज प्लांट बिकम रेजिस्टेंट टू इंसेक्ट मेज स्टेम बोरर. So, जो ब्रीडिंग मेथड्स है इंसेक्ट पेस्ट रेजिस्टेंस का इन्वॉल्व द सेम स्टेप्स एज दोज फॉर एनी अदर एग्रोनॉमिक ट्रेट्स सच एज यील्ड हो, क्वालिटी हो, जो कि डिस्कस हो चुके हैं अर्लियर में. सो जैसे कि डिफरेंट एग्रोनॉमिक जो ट्रेट्स होते हैं, जैसे कि प्लांट ब्रीडिंग जो किया जाता है फॉर द हाई यील्ड के लिए, फॉर क्वालिटी के लिए, फॉर डिजीज रेजिस्टेंस के लिए, सेम स्टेप्स आर इन्वॉल्व हियर ऑल्सो फॉर इंसेक्ट रेजिस्टेंस टू इंसेक्ट पेस्ट. प्लांट ब्रीडिंग फॉर रेजिस्टेंस टू इंसेक्ट पेस्ट फॉलोज द सेम स्टेप्स एज इन द केस ऑफ अदर कैरेक्टर्स. सो ब्रीडिंग मेथड्स क्या है, ब्रीडिंग मेथड्स फॉर इंसेक्ट पेस्ट रेजिस्टेंस involve same steps. So breeding methods for insect pest resistance breeding methods for insect pest resistance involve the same steps as for any other agronomic trait.
as for other agronomic trait like high yield, quality, etc. तो दूसरे एग्रोनॉमिक ट्रेड जैसे कि हाई यील्ड क्वालिटी उसमें प्लांट ब्रीडिंग में जो स्टेप्स इन्वॉल्व होते हैं यहां पर भी इंसेक्ट पेस्ट रेजिस्टेंस के लिए भी सेम स्टेप्स इन्वॉल्व होगा. तो सोर्सेस ऑफ रेजिस्टेंस जीन्स मे बी कल्टीवेटेड वैरायटीज. वो जीन कहां से मिलेगा जो रेजिस्टेंस जीन के कारण ही ये कैरेक्टर डेवलप हो रहा है और इंसेक्ट पेस्ट रेजिस्ट हो रहे हैं. So, वो जीन्स कहीं ना कहीं होना चाहिए. अगर नहीं होगा तो फिर हम म्यूटेशन करना पड़ेगा. अगर वो जीन पॉपुलेशन में है इस वैरायटी में है उस जीन को एक्सपेक्ट करेंगे और प्लांट ब्रीडिंग में यूटिलाइज करेंगे. ओके सो सोर्सेस ऑफ रेजिस्टेंस जीन्स मे बी कल्टीवेटेड वैरायटीज. सोर्सेस of resistance genes may be cultivated varieties. Maybe cultivated varieties, germplasm collections. Germplasm collections of the crop just note it down. Sources of resistant genes may be cultivated varieties, germplasm collections of the crop or wild relatives of the crop or wild relatives of the crop. So ये तीन सोर्स हमको मिल सकते हैं रेजिस्टेंस जीन्स. एक है कल्टिवेटेड वेराइटीज, जो वेराइटी हम अभी खेती कर रहे हैं उसमें होना उसमें भी होगा वो चांसेस है, और क्रॉप के जो जर्मप्लाज्म कलेक्शन में उसमें होगा या उसी क्रॉप का कोई वाइल्ड रिलेटिव होगा जहां से वो क्रॉप आया है वहां पर भी उसके जर्मप्लाज्म में भी वो सोर्स जीन हो सकता है. दीज आर द सोर्सेस फॉर द रेजिस्टेंस जीन्स. अगर हमको सोर्स मिल जाएगा रेजिस्टेंस जीन्स कहां पर है तो उसी प्लांट को हम यूटिलाइज करके हाइब्रिडाइजेशन करके न्यू वैरायटी प्लांट ब्रीडिंग टेक्निक में न्यू वैरायटी हम क्रिएट कर सकते. So, अभी हम एग्जाम्पल जो दे रहे थे दैट इज सम कैरेक्टर्स डेवलप्ड इन प्लांट दैट विल रेजिस्ट सर्टेन काइंड्स ऑफ इंसेक्ट्स. अभी हम दूसरा एग्जाम्पल देंगे जो कि कौन सा क्रॉप का कौन सा वैरायटी अभी तक प्लांट ब्रीडिंग टेक्निक में प्रोडक्शन हुआ है जो कि कौन सी इंसेक्ट को रेजिस्ट कर रहा है. सो दैट मीन्स you can follow the table 9.2 where the crop variety and resistance to diseases have been given. So some released crop varieties, some released crop varieties bred by hybridization, some released crop varieties bred by hybridization bred by hybridization and selection for insect pest resistance. Insect pest resistance. So now we'll give an example, sub table. So we'll
make the three columns, crops, then is the varieties, crops and the varieties and the insect pests. कौन सा पेस्ट को वो वैरायटी रेजिस्ट है, इंसेक्ट पेस्ट. तो फर्स्ट ऑफ ऑल ब्रासिका एंड द वैरायटीज पुसा गौरव. नंबर वन ब्रासिका, इसका जो क्रॉप है ब्रासिका, उसका वैरायटी का नाम है पुसा गौरव. ब्रासिका पुसा गौरव एंड रेजिस्टेंस टू एफिड्स. एफिड्स एक इंसेक्ट है जिसको भी हम बोलते हैं प्लांट लाइस. सो दैट कैन सॉप द जूस ऑफ द प्लांट. प्लांट सैप को सब करता है. तो एफिड्स आर कॉल्ड एज प्लांट लाइस. सो द पुसा गौरव वैरायटी है ब्रासिका का, दैट बिकम रेजिस्टेंट टू एफिड्स. नेक्स्ट है, सो ब्रासिका का एक्चुअली क्या नाम है, इसका नाम है रेपसीड मस्टर्ड. इसका कॉमन नाम है ब्रासिका, तो है साइंटिफिक नेम है, इट इज कॉल्ड एज रेपसीड मस्टर्ड. नेक्स्ट एग्जांपल इज नंबर टू. सेकंड एग्जांपल इज फ्लैट बीन. फ्लैट बीन इज द क्रॉप, उसका जो वैरायटी डेवलप हुआ है, उसका दो वैरायटी डेवलप हुआ है, पुसा सेम टू एंड पुसा सेम थ्री. सो टू वैरायटीज हैव बीन डेवलप, पुसा सेम टू एंड पुसा सेम थ्री. ये जो दोनों वैरायटी डेवलप हुआ है, ये तीन टाइप का इंसेक्ट को रोकता है. इस टू वैरायटी दैट रेजिस्टेंट टू जैसिड्स, एफिड्स एंड द थर्ड वन इज फ्रूट बोरर. जैसिड्स, एफिड्स एंड फ्रूट बोरर. तो थर्ड एग्जांपल हियर इज ओकरा और भिंडी. नंबर थ्री इज ओकरा, ऑल्सो नोन एज भिंडी. एंड द वैरायटी इज पुसा सवानी एंड पुसा ए फोर. Two varieties are here. One is Pusa Sawani, another is Pusa A4. Two varieties have been produced from okra or bhindi, and it is resistant to soot and fruit borer. These two varieties resistant to. These two variety resistant to soot and fruit borer. The insect known as soot and fruit borer insect. Okay. So Pusa Sonni, Pusa Sawani and Pusa A4. These two varieties of okra or bhindi become resistant to soot and fruit borer. So these are some release crop, examples of some release crop varieties bred by the technique hybridization selection. That is a conventional method for insect pest resistance. Next we'll go to plant breeding for improved food quality.